पल्लवी जी आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिए। नजरों को तेरे प्यार से इनकार नहीं, कि नजरों को तेरे प्यार से इनकार नहीं, मुझे किसी और का इंतजार नहीं, इंतजार नहीं। यह तो वजूद है मेरा कि खामोश हूँ, कि यह तो वजूद है मेरा कि मैं खामोश हूँ, पर तुम यह ना समझना कि मुझे तुमसे प्यार नहीं, मुझे तुमसे प्यार नहीं। इश्क में हम कुछ इस तरह से मशहूर हैं, उन्हें हम फुर्सत नहीं, हमें उनसे फुर्सत नहीं।